आज मैं आपको एक होम रेमेडी बताने जा रही हूँ जो कि सूखी खांसी के लिए यूज़ होता है और ये सूखी खांसी के लिए बहुत ही असरदार होता है। तो इसके लिए मैंने लिया है 2 बड़े चम्मच मैंने गुड़ लिया है। इसको मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहो तो बाज़ार से पाउडर भी ले सकते हो। 1 छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर ले लिया है। आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे नमक ले लिया है। 1 चम्मच मैंने यहाँ पे हल्दी ले लिया है और 1 चम्मच मैंने यहाँ पे घी ले लिया है। तो आप इसमें जो है गाय का घी यूज़ करोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। अब हम इन सबको मिला लेंगे। ये देखिए, इसको मैंने अच्छे से मिला लिया है और इसका एक डो टाइप का तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसकी छोटी छोटी गोलियां निकाल के ऐसे हम इसकी छोटी छोटी गोलियां निकाल देंगे। ऐसे हम इसकी छोटी छोटी गोलियां बना देंगे। तो ये मैंने ऐसे सारी गोलियां बना दी हैं। आप इसको एक एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हो और ये सच में बहुत ही इफ़ेक्टिव है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। आप इसको दिन में 2 से 3 बार खा सकते हो और अगर आप इसको बच्चों को दे रहे हो तो दिन में 1 ही बार दें। तो खाने के साथ साथ मैं आपको ऐसी होम रेमेडीज़ बताती रहूँगी। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।